हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि सैमसंग गैलेक्सी J7 प्राइम में FRP बाईपास कैसे करें। जैसा कि इसमें टेक बॉक्स में हेल्प एंड फीडबैक का सेटिंग नहीं दिया रहता है, जिसके कारण नहीं तो हम आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कुछ नया ट्रिक। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें एक वाईफाई से यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। उसके बाद आई हैव पे क्लिक करके नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद कुछ वेट ले रहा है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है रिकवरी के लिए। पासवर्ड मालूम नहीं है हमें, इनकरेक्ट बता रहे थे। यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे ईमेल अगर आपको मालूम है तो यहाँ से कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो बाईपास हम कैसे करें। चलिए बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी एक सिम कार्ड की, जिसमें कि हम लॉक लगा लेंगे। कोई भी ख़राब सिम हो हम उसमें अदर फ़ोन में लगा के लॉक लगा लेंगे पहले। अगर लॉक लगाना सिम में नहीं आता है आपको तो मैं अगली वीडियो में वो भी बता दूंगा, तो उसको देख लीजिएगा। देखिए मैं सिम लिया हूँ, उसमें लॉक लगा दिया हूँ। अब इसमें मैं इंपोर्ट करूँगा कि इंपोर्ट करना। इंपोर्ट जैसे करेंगे देखिए पासवर्ड मांग रहा है, तो पासवर्ड आपको यहाँ फिलअप नहीं करना है। आपको सीधे क्या करना है, इसको इजेक्ट करना है यहाँ से। और जैसे ही इजेक्ट करेंगे हमें पावर बटन को प्रेस करना है। इजेक्ट करना है, प्रेस करना है, ठीक। जैसे ही इजेक्ट हुआ उसे प्रेस कर देना है। इजेक्ट किया, प्रेस कर दिया। देखिए ऐसा आपके पास इंटरफेस खुल के आ जाएगा। हमें ओके कर देना है, सिम को निकाल लेना है पूरी तरफ से। उसके बाद में यहाँ पे देखिए ऐसे करके आएंगे। उसके बाद नोटिफिकेशन में देखिए यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो नहीं हो रहा है। सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद में ब्लूटूथ पे क्लिक करना है। ब्लूटूथ पे क्लिक करने के बाद स्टॉप कर देना है इसको। स्टॉप करने के बाद यहाँ पे देखिए कॉन्टैक्ट एस लिख के आ रहा है। कॉन्टैक्ट एस पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे जाना है, ओके कर देना है। उसके बाद आई हैव रीड पे क्लिक करके स्टार्ट कर देना है। स्टार्ट करने के बाद देखिए पहले हमें अपडेट करना होगा, क्योंकि हमें अगर प्रॉब्लम का सलूशन करना है तो इसको अपडेट करना होगा। गैलेक्सी स्टोर को हमें अपडेट कर देना है। यहाँ से क्लिक करके अपडेट कर दे रहे हैं। देखिए अपडेट हो रहा है, 9.61 MB का है, तो अपडेट हो रहा है, थोड़ा समय लग रहा है। वेट कर लेते हैं। इंस्टॉल हो रहा है, देखिए ये हो गया है। अब हमें फिर से कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए हम यहाँ पे आ जाते हैं सैमसंग मेमोरीज पे। यहाँ पे हमें सर्च करना है सैमसंग इंटरनेट सैमसंग इंटरनेट लिख करके हमें
सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे देखिए यहाँ पे सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र लेके आ रहा है, उसी पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमें इसे भी अपडेट कर देना है। ध्यानपूर्वक इसके देखिए यहाँ पे लेटर कर दे रहे हैं। ध्यानपूर्वक देखिए इसको भी अपडेट करना है और उसको भी अपडेट करना है, तभी हमारा जो है ट्रिक काम करेगा, अन्यथा हमारा ट्रिक काम नहीं करेगा। तो वेट कर ले रहे हैं, हो रहा है डाउनलोडिंग होने के बाद इंस्टॉल होगा। थोड़ा सा प्रतीक्षा करें। इंस्टॉल हो रहा है। वेट कर रहे लेते हैं, थोड़ा सा समय लगेगा ही। देखिए इंस्टॉल हो गया। अब हमें इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस पर आई एग्री पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें सर्च करना है, नॉट नो सर्च करना है ADDROM एड्रोम लिख के हमें सर्च कर देना है, वो पे क्लिक कर देना है। यहाँ देखिए एड्रोम का बाईपास गूगल अकाउंट 2021 एड्रोम का ऑफिशियल वेबसाइट आ चुका है, उस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आएंगे तो सेटिंग ऐप, गैलेक्सी स्टोर, गूगल क्विक, स्क्रीन लॉक। तो हमें सेटिंग ऐप वाले पे यहाँ पे देखिए इस साइड पे ओपन का ऑप्शन लिखा है, ओपन पे हमें क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद हमें आ जाना है। देखिए अबाउट में आते हैं, देख लीजिए मॉडल नंबर कौन सा है मोबाइल का, EMI। उसके बाद हमें बैक आ जाना है। तो फ्रेंड्स बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे देखिए अदर सिक्योरिटी सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल कर देखिए पिन विंडो लिख रहा है, इसको ऑन कर देना है। उसके बाद उसको क्लिक करके देखिए यूज स्क्रीन लॉक टाइप ऑन योर पिन, इसको ऑन करना है। इसे खोलेंगे तो देखिए पैटर्न, पिन, पासवर्ड आप जो भी डालना चाहते हैं डाल देंगे। अगर इसको डालेंगे तभी हमारा जो है ट्रिक काम करेगा, वरना ट्रिक हमारा काम नहीं करेगा। तो हम पिन डाल लेते हैं। लेकिन यहाँ से कंटिन्यू करके पिन डाल लेते हैं, जैसे 2 3 4 ओके 1 2 3 4 ओके। अब हमने पैटर्न डाल लिया है। अब हमें सीधा जाना है, पावर बटन को प्रेस करके रखना है और मोबाइल को रीस्टार्ट कर देना है। देखिए मोबाइल को रीस्टार्ट करने के बाद देखिए हमारा जो ट्रिक है वो कैसे काम करता है। ऑन होने दीजिए तो फिर बताता हूँ। देखिए ऑन हो रहा है, खुल रहा है मोबाइल। देखिए यहाँ से खुल गया है। अब जैसे हम खोलेंगे हमारा जो पिन डाले हैं वो पिन मांगेगा, तो यहाँ से हम पिन डाल देते हैं। ओके उसके बाद में नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। देखिए यहाँ से नेक्स्ट करने के बाद देखिए थोड़ा समय ले रहा है। देखिए यहाँ पे पिन मांग रहा है तो पिन हम डाल देंगे 1 2 3 4। फिर हम वेट कर ले रहे हैं। थोड़ा सा वेट कर लीजिए। देखिए यहाँ पे स्किप का ऑप्शन आ रहा है, उसके बाद क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से क्लिक करके आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। हम स्किप कर देते हैं फ़िलहाल, स्किप।
कोई सा भी नाम डाल दीजिए। नेक्स्ट कर दे रहे हैं। उसके बाद देखिए यहाँ से एक्सेप्ट कर दे रहे हैं। आपका फ़ोन जो है FRP बाईपास हो गया है, स्किप कर दे रहे हैं, स्किप। फिनिश। आपका फ़ोन जो है FRP बाईपास हो चुका है। आपका फ़ोन एकदम न्यू ब्रांड खुल चुका है। देखिए यहाँ से कंटिन्यू। फ़ोन जो है यहाँ से देखिए खुल चुका है एकदम से फिनिश। देखिए हमारा फ़ोन FRP बाईपास हो चुका है। तो आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर।